सोलो गाइस, वेलकम बैक टू द गेम प्ले वीडियो। तो गाइस, आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। और आज हम लोग बनाने वाले हैं एक शीपों का फार्म और शायद से नेदर पोर्टल भी बना सकते। तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले तो देख सकते हो ये रहा मेरा घर। तो मैं ज़रा सा अपनी तैयारी कर लेता हूँ। पहले तो मेरे पास खाना नहीं, तो जल्दी से खाना कलेक्ट करते हैं। खाना इधर भी नहीं है, तो जल्दी से खाना कलेक्ट करता हूँ, बाद में मैं आपको। सो गाइस, मैं खाना कलेक्ट कर रहा था तभी मुझे ये लामा मिल गया जंगल में। अब पता नहीं क्यों अकेला घूम रहा था, इसका मालिक नहीं दिख रहा था। तो फिर मैंने इसे इधर ला दिया, यानी कि मैंने इसे ना अपने घोड़े और गधे के साथ बांध दिया। और गाइस, आप लोग कमेंट में बताओ मैं अपने घोड़े और गधे का नाम क्या रखूं। तो फिर अभी के लिए तो मैं ज़रा दिखाता हूँ कि हम लोग हमारा जो शीप का फार्म है वो हम लोग कहाँ पे बनाने वाले। तो जो शीप का फार्म है हम लोग यहाँ पे बनाने वाले, हमारे घर के एकदम पीछे। तो मैं जल्दी से सामान कलेक्ट करता हूँ, या फिर यानी कि वुड फेंस, बाद में आपको मिलता हूँ। सो गाइस, देख सकते हो मैंने वुडन फेंस तो बना लिए। मैं प्लैंक्स करने वाला था, तो देख सकते हो ये रहे प्लैंक्स। और आप लोग सोच रहे हो मैं अपने घर के छत पर क्या कर रहा हूँ। तो गाइस, मैं यहाँ से वाटर बकेट MLG करके नीचे कूदने वाला हूँ। 3 2 1 या ओके। तो फाइनली MLG हो चुकी है। यस, मुझे लगा नहीं होगी और मैं मर जाऊंगा। तो गाइस, जल्दी से मैं फेंस बनाता हूँ, और यानी कि फेंस नहीं, पूरा फार्म बनाता हूँ। तो जल्दी से बनाते हैं। और गाइस, अगर आप लोग इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी ऑल पर सेट कर देना। और तो क्या कहना है मुझे। और देख सकते हो मेरा फार्म बन चुका है। और ये, अरे भाई, ये काऊ बहुत बीच में आ रही। हट हट तेरी, उछल उछल के मारूंगा मैं। तो गाइस, देख सकते हो हमारा फार्म बन चुका है। लेकिन मैंने उस काऊ को मारा क्यों भाई? मैं चाहता तो मैं उस काऊ को इस पिंजरे के अंदर बंद कर सकता था। इनकी पिंजरा नहीं है, ये फार्म है, यहाँ पे हम लोग उन्हें खाना भी देंगे। तो फिर जल्दी से, मेरे पास खाना है क्या? खाना तो है। तो फिर क्या करना था भाई, मैं भूल गया। और मुझे कारपेट चाहिए ना, कारपेट, ताकि मुझे गेट बनाना ना पड़े। तो कारपेट मैंने यहाँ पे ब्लॉक्स वाली चेस्ट में रखे होंगे। तो कारपेट नहीं, यानी कि वूल। एक मिनट, 2 वूल मेरे पास पहले से ही है। तो फिर मैं वूल लेने क्यों आया? मैं खड़े खड़े भी तो बना सकता था। छोड़ो। तो जल्दी से बना देते हैं कारपेट। और 3 कारपेट बन चुके हैं। तो फिर एक कारपेट हम लोग अपने लामा को पहना देंगे, क्योंकि पॉकेट एडिशन के अंदर लामा का वो क्या कहते हैं, सैडल तो मिलता नहीं है। तो फिर इसे कारपेट पहना देते हैं। और ये बन गया हमारा गोरा चिट्टा लामा। देख सकते हो पहले इसके कपड़े ब्लू थे, लेकिन अब मैंने वाइट कर दिए। और जल्दी से ये 2 कारपेट है, ये फैंस के ऊपर लगाते हैं। और एक मिनट, एक कहाँ गया? अच्छा, नीचे लग गया। इसे ऊपर लगाना है ऐसे। और इसे भी तोड़ते और इसे भी ऊपर लगा देते। तो फिर, और तो मैं ज़रा सा वीट कलेक्ट कर लेता हूँ, बाद में शीपों को पकड़ के, ताकि हम लोग उसे फार्म में पकड़ सके। और भाई, ये भी पम्पकिन सीड निकल गया। तो फिर पहले तो मैं सीड को और वीट को नीचे ला देता हूँ, ताकि मुर्गी है तो उसे भी हम लोग फार्म में रख सके। तो मैं मिलता हूँ आपको शीप को पकड़ने के बाद। सो गाइस, मैंने तो वैसे तो बहुत सारी शीप नहीं पकड़ी है, ऐसे 2-3। मैं आपको क्या वहाँ पे वो दिख रहा है वो पे कुछ। हाँ, तो मैं दिखाता हूँ, देख सकते हो ये लोग, यानी कि इन ये बड़ी मेरे पास बस 3 बड़ी शीप है। और भाई, इन्होंने फार्म के अंदर की पूरी ग्रीनरी हटा दी, बंजर कर दिया मेरे फार्म को। और फार्म से याद है, ये देख सकते हो आप लोग, मैंने वीट का एक छोटा सा फार्म भी बना लिया। यहाँ से जो भी वीट होगी वो सारी शीपों के खाने के लिए जाएगी। और यहाँ पे मुझे सीड लगाना है, उसे बाद में लगाते हैं। पहले तो जाते और हमारी जो शीप्स है उन्हें फीड करते हैं, ताकि ये और बच्चे पैदा करें और इन्हें फीड कर जाए। और इस छोटे वाले को यानी कि छोटे वाले नहीं, क्या बोल रहा हूँ भाई मैं, ये जो छोटा वाला शीप है उसे भी बड़ा कर दिया। पता नहीं ये मेल है या फीमेल है। तो फिर इसको खिलाया, लेकिन भाई गलती से हाथ लग गया, कहाँ गई वो शीप। और ये छोटा वाला बच्चा खा गया अभी, आखिरी वाली यानी कि। तो फिर ये सब तो हो गया, देख सकते हो। और अभी हमें बनाना है नेदर पोर्टल। वैसे मुझे मेरे पास डायमंड के टूल्स तो है नहीं, यानी कि मैं बनाऊंगा भी कैसे। तो फिर एक काम करते हैं, वो जैसे ड्रीम बनाते हैं ना वैसे बनाएंगे हम नेदर पोर्टल। पहले तो ये जो मेरे पास एक्स्ट्रा चेस्ट है उसे हमारे लामा पे अटैच करते हैं। भाई खसना यार, मेरा गधा भी बीच में आ जाता है। और ये लगा दी चेस्ट। और मुझे ये देखना है इसकी स्टोरेज कितनी है। जहाँ तो मुझे पता है लामा की स्टोरेज तुक्के पे हम लोगों को मिलती है। और यहाँ पे मुझे बस 6 स्लॉट मिले हैं यार, मतलब
कितनी कम स्टोरेज है इसकी भी। तो फिर कोई नहीं, एक दिन हमारे पास भी सैडल होगा, तब हम लोग हमारे गधे और घोड़े पे राइड कर सकेंगे। और ये रहे हमारी शीप, और हम लोग जल्दी से घर में जाते हैं और हमारे सारा सामान जो है वो सॉर्ट आउट कर देते। और जो कच्चा मीट पड़ा है उसे पकाना भी है, ताकि मैं ऐसे खा सकूं और मेरे अंदर बार को फुल कर सकूं। तो फिर और यहाँ पे रख देते हम लोग हो और सीड्स को, और बाद में देखते हूँ मेरे पास कच्चा खाना कितना है। जो भी कच्चा है उसे बाहर फेंकते हैं और पकाने को रखते हैं, और इसे लगाते हैं यहाँ पे। तो गाइस मैं अपना खाना पकाने के बाद आपको मिलता हूँ, वो भी फटाफट। सो गाइस मेरा खाना पक चुका है, मैं दिखा तो आपको, देख सकते हो मैंने अपना सारा खाना पका दिया और सॉर्ट आउट भी कर दिया। वैसे तो अभी भी मेरे पास क्या क्या है ये 3 कुक्ड बीफ पड़े, तो फिर मैं खाना लूँगा नहीं ताकि मेरा खाना वेस्ट ना हो। और हम लोग यहाँ से नेदर पोर्टल बनाएंगे और ज़्यादा ऊपर जाते हैं, और यहाँ से वाटर बकेट ट्रिक करनी है। लेकिन भाई कैसे करूँगा, अरे भाई गिर गया, अरे नहीं यार भाई, मैं यहाँ पे वाटर बकेट करने वाला था लेकिन मैं गिर गया यहाँ पे ही, ऑटोमेटिक पता नहीं कैसे मैं गिर गया। और देख सकते हो हमारी शीप भी बड़ी हो चुकी है एक को छोड़कर। और गाइस अगर मैं सच बताऊँ तो मुझे लावा पुल से नेदर पोर्टल बनाना नहीं आता है। तो सबसे पहले तो ये जो रोटन फ्लैश है इसे लावा में फेंक क्यों नहीं रहे, फेंक दो इसे। और जल्दी से एक चीज़ दिखानी है आप लोगों को, मेरे फार्मिंग वाले खेत में कुछ है। सो गाइस वो चीज़ ये है, देख सकते हो ग्लो स्क्विड। और एक मिनट, वहाँ पे कौन है नीचे, एक मिनट, स्केलेटन। इसी भाई ये तो 2 से 3 शॉट में ही मर गया। मुझे लगा इससे मुझे फाइट लेनी पड़ेगी, लेकिन ये तो ऐसे ही मर गया। और जल्दी से मारते हैं इस ग्लो स्क्विड को। और ग्लो इंसेक्ट भी मिल गई मुझे, इनकी इंसेक्ट नहीं, वो जो इंक आती है वो ग्लो इंक, मैं इंसेक्ट क्यों कह रहा था इसे। तो जल्दी से पहले तो इस कचरे को फेंकते हैं और मैं फ्लिंटन स्टील बनाने के बाद आपको मिलता हूँ। सो गाइस मेरे घर की चेस्ट के अंदर फ्लिंट नहीं था, इसलिए मैं माइन में गया था और आयरन की पिकेक्स लेके गया था, इसलिए मैंने वहाँ से गोल्ड भी ले लिया। और मैंने इतनी मेहनत के बाद ये छोटा सा नेदर पोर्टल बनाया, पता नहीं ये एक्टिवेट होगा, नहीं हो रहा भाई, मतलब मेरी मेहनत पानी में गई भाई। ये क्या है नेदर, भाई ये तो एक्टिविटी नहीं हुआ यार, क्या शिट यार। हम लोग नेदर पोर्टल को अगले एपिसोड में ही बनाने वाले हैं, छोड़ो अभी। गाइस मैं यहाँ पे अपनी शीपों को ज़रा फिंटन स्टील से जला कर मार रहा था, और यहाँ पे गलती से मैंने अपने घर को ही आग लगा दी है। भाई पहले तो पानी में जाओ, कहीं मैं मर ना जाऊँ। तो फिर भाई देख सकते हो, अगर एक मिनट मुझे ऊपर करके दिखाने दो, देख सकते हो आप लोग, ये रही जो मेरे घर पे आग लग गई है यार। भाई इसे बुझाओ यार, मैंने बहुत मेहनत से घर बनाया यार। यार मेरी सारी मेहनत पानी में चली जाएगी, और मैं पता नहीं, मैं खुद ही पानी में घूम रहा हूँ। जल्दी से हम लोग जाते, एक काम करते, घर पे जाते, घर के अंदर जाकर हम लोग 2nd फ्लोर से हम लोगों को क्या करना है, वो आगों को बुझाते हैं। हम लोग 2nd फ्लोर पर जाते हैं जल्दी से, और आग को बुझाते हैं। भाई जल्दी चल, पानी बीच में आ रहा है, जल्दी भाई जल्दी जल्दी, जितना हो सके उतनी जल्दी हमें 2nd फ्लोर पर जाना है। खुल जा भाई दरवाजा, भाई घर में भी पानी चला गया यार, मैंने लगता है मैंने गलत जगह वाटर बकेट मार दी थी। और जल्दी से ऊपर जाते हैं। अच्छा है कि मेरे सामान को कुछ नहीं हुआ भाई। जल्दी से भाई बुझ जा आग, कैसे नहीं बुझे। और भाई आग तक तो मेरा हाथ ही नहीं पहुंच रहा, एक काम का तो मैं हाथ से वुडी तोड़ देता हूँ पहले तो। और वैसे मेरे पास एक्स भी तो है यार, लेकिन भाई मुझे आग लगी, शिट, नहीं भाई मैं मर जाऊँगा, अरे नहीं यार मैं मर गया यार। भाई वो भी बाहर स्पॉन मिल गया भाई। एक काम करते जल्दी से घर पे ऊपर जाते, और फाइनली भाई बुझ गया, अरे नीचे गिर गया मैं। यस फाइनली आग बुझ गई भाई, लेकिन मेरे पूरी मेहनत तो पानी में चली गई यार। कितनी मेहनत से मैंने घर बनाया था, पूरे 2 एपिसोड लग गए थे मुझे इस घर को बनाने में। देख सकते हो साइड में से, यानी कि पीछे से ये घर पूरा खोखला हो चुका है यार। नहीं ये क्या क्या हो गया भाई मेरे साथ क्यों हुआ है ये। तो गाइज बस आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही, मैं बोलूँगा आपको अगली वीडियो में। और हाँ, उससे पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। और अगले एपिसोड में हम लोग या फिर छोटा सा दूसरा घर बनाएंगे, या फिर इस घर को रिपेयर कर देंगे। मैं मिलूँगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।